जय शिवराय, जय शंभुराजे। पुरंदर के पत्थरों में हर हर की गूंज थी, अग्नि सम बरस मेघ भगवी हर बूंद थी। सही माँ के पेट माँ भवानी का सूत्र था, चंचल प्रचंड मानो मन का और रुद्र का। बिजली कड़की मेघ बरसे मराठों के नेत्र दर से, देखने शिव शंकर का रौद्र रूप नेत्र भर के। हिंदवी के गर्भ में एक चिंगारी सुलझ चुकी, किले के एक दालन से किलकारी गूंज उठी। शेरनी की कोख से एक बालक ने जन्म लिया, शिव जी ने खुद का अंश वसुधा को भेंट दिया। हर घर में उत्सव, हर पत्थर में उत्सव, हर पर्वत पर उत्सव, सर्वत्र उत्सव। सबसे पहले साया उस पे आदि शक्ति का पड़ा, सामने एक तेजस्वी शक्ति पीठ था खड़ा। जैसे खड़ी माँ काली पैरों में संसार लिए, खड़ी खुद जगदम्बा जिजाऊ का अवतार लिए। फतवा कब का पहुंच चुका शिवाजी राजे तक था, पुत्र रत्न देखे बिन बाप कैसे रह सकता। ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो घाव कमल समझ सके, ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके। बारिश बन राधे निकले हिंदू रुख के पर न क्यों, जैसे निकले सूर्य देव रथ पे बैठ कर न क्यों। अपना ये अंश देख आके वैसे करे, खुद का प्रतिबिंब राधे हाथों में देख रहे। तेजस्वी मुखमंडल माथे पे शिवगंध डोले, घुंघराले बाल जैसे जटा में भुजंग केले। विधि का विधान कहीं ने हर भट्ट को बुला लाया, मंगल शनि बृहस्पति वो ग्रह सारे लेके आए। एक एक ग्रह रखा कुंडली में कर विचार, हर भट्ट के मुख से निकली वाणी कुछ इस प्रकार। रौद्र रूप प्रलयकारी नीलकंठ जटाधारी, ऐसा रत्न उपजा है खुद मनुष्य के वेश में, जैसा कोई साध्य नहीं भूत या भविष्य में। मृत्यु से जिसको भय नहीं, मृत्यु से पहले शय नहीं, किंतु पुराणों के रुद्र जैसी आवदा है आन पड़ी। बालक की कुंडली में ग्रहों की है जंग छिड़ी, ऐसे फंसा रुद्र उसमें जो कि उनके थे करीब। रुद्र बन के जना है, रुद्र साई है नसीब, यानी नियति के खेल से शिवनंदन अनजान था। दुनिया से दूर बाल शंभु नादान था। शूरता ओ वीर था, अखंडता प्रचंड था, जिस मनुष्य की वीरता पे देवों को घमंड था। उसी वीर गौरव को कपट का ग्रहण लगा, अपनों से था धोखा उसको जो कि तब वहम लगा। समझाने तक कभी न नियति ने वक्त दिया, समंजस बालक से माँ का दूध छीन लिया। माँ की संघर्ष कभी किसी से टला नहीं, पर छीना दूध तब जब उसने माँ तक बोला नहीं। तब प्रांत की किसी कुंवीन को माँ साहब ने याद किया, एक राजा का वंश किसी प्रजागण को सौंप दिया। यूं ही नहीं कहता कोई राष्ट्र की माता उन्हें, था राष्ट्र का सम्मान करना बखूबी आता उन्हें। धन्य माँ धाराऊ जिसने बच्चे को स्तनपान दिया, जो रानियों से ना हुआ उस तख्त का सम्मान किया। तंत्र मंत्र आयुर्वेद कुछ न बचा कई शेष, सारे वेद किए पे सरनता कोई विशेष। बीमार पड़ी माँ का हाथ हाथ से फिसल रहा, मुरझ रहा था फूल वो जो अभी अभी खिल रहा। सफर की शुरुआत में ही सईमा ने प्राण त्यागे, जल रहा था फूल उसमें जल रही चिता जो आगे। तब बढ़ रहे स्वराज्य को किसी कुफ्र की नजर लगी, पुरंदर के खातिर कहीं किलो पे मोहर लगी। राजे की जुबा पे फिर भी मिर्जा को संदेह था, जिस जुबा खातिर वीरों ने त्यागा अपना देह था। तब उसने अपनी कैद में कोई नूर अमानत रखा, 6 साल के संभाजी को बतौर जमानत रखा। आयु से वीरता का मोल कोई कैसे ही कर पाएगा, खुद राजे को यकीन था ये तो ना घबराएगा। बढ़ रही आयु के साथ समझदारी बढ़ रही, धारा इस कटार को अब धीरे धीरे चढ़ रही। राजे के नाम फतवा कोई आगरा से आया था, सालगिरह के मौके पे तहजीब से बुलाया था। वो सालगिरह का न्योता था या था कोई छिपा फरेब, क्योंकि अंत में लिखा था कुछ आलमगीर औरंगजेब। हाँ, यही एक नाम सुनते कांपती हर सल्तनत, यही था जो नाम पहुंचा हिंदवी के दरतल। इसी ने तोड़ते मंदिर कई कई शिखर, नादान था जो तोड़ रहा उसी खुदा का दूजा घर। पर आया शेर हिंद सिवा आया, साता अपना चावल आया। इंशाल्लाह नूर देख, भगवे का सुरूर देख, दिल्ली की उस तख्त को चीरती हुई नजर देख, सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर देख। देखा के फाड़ देख, देख पल के झाड़ देख, बादशाह के रास्ते का सबसे बड़ा पहाड़ देख। पर मौका परत बादशाह की अकल बड़ी कमाल चली, कटेगा सिवा पर झुकेगा नहीं, ये सोच के एक चाल चली। रिवाजे दरबार के झुकने का एक आदेश उठा, ललचा रहा शिकार देख, बंदी शेर का सबर टूटा। संतप्त राजे तख्त दिल्ली को पीठ दिखाकर चल पड़े, क्रोधित पिता को रोकने खातिर नन्हे शंभू दौड़ पड़े। बदतमीजी की सजा कहकर पिता पुत्र को कैद हुआ, आगे से ना हो सका तो पीठ में खंजीर खोप दिया। कैद हुए राजे बेशक, पर उनकी सोच तो आजाद हुई, और उनकी सोच को कैद करे वो जंजीर कहीं मौजूद नहीं। मुगल जादों का पैरा तोड़ परिंदे कब के उड़ गए, सालगिरह का तोहफा के कुछ पंख आपने छोड़ गए। निकल चुके थे कैद से,
पर जान अभी ना छूटी थी। खुद की शान सूरत था जो औरंगजेब से रूठी थी। पकड़ लो जिंदा या मुर्दा, कापर बच के ना जाए, सिर उड़ा दो दोनों के, खुद के ही घर खाली हाथ लौट आए। बैरागी का वेश पहन के मथुरा में दोनों जा पहुंचे, बालकृष्ण को साथ लिए वसुदेव गोकुल आ पहुंचे। नन्हे शंभू की पीड़ा देख राजे ने मन में ठान लिया, आगे आता संकट उन्होंने पहले से ही जान लिया। दौड़ रहे वो नन्हे पैर मथुरा में ही रुक गए, आगे दौड़ते राजे मुड़ मुड़ संभाजी को देख रहे। क्षत्रियों का शिरोमणि किसी ब्राह्मण के घर पल रहा, नियति ने रचे विपरीत दिशा में समय का पहिया चल रहा। व्याकुल होते बाप ने और एक पत्थर दिल पे रख लिया, जीवित रखने वह बाल शंभू को मृत घोषित कर दिया। वो सब कुछ नियति कर रही, जो जो नियति से साध्य हुआ। मथुरा में जीवित संभाजी का राजगढ़ पे श्राद्ध हुआ। पर वो रुद्र क्या जो मृत्यु से हर रोज नाके भिड़ जाए, रुद्र वही जिसे देख मृत्यु खुद पंछी भांति उड़ जाए। ब्राह्मण के घर पलते शंभू ब्राह्मण की बोली सीख रहे, शस्त्रधारी को शास्त्र सीखते अचंभित ब्राह्मण देख रहे। भाषाओं में राज विराज संस्कृत की दीक्षा शुरू हुई, भविष्य के एक राज कवि की मथुरा में शिक्षा शुरू हुई। लौटे शंभू मथुरा से घर, पर वो शंभू अब नादान न थे, अच्छे बुरे के भेद को वो अब भली भांति से जान रहे। संघर्ष उनकी माला का पाड़ा वो पहला डल चुका, तब तक आयु राज चलो जैसे भी समझ चुका। शस्त्रों की और शास्त्रों की रीति रिवाज वस्त्रों की, कटार ढाल अश्वचाल भाला तीर गदा विशाल, एक एक करके राजे अदब सारी सिखा रहे। हर एक चुनौती को आंख शंभू राजे दिखा रहे। देख यूं दोनों को साथ तकते दिल्ली का परा, भगवे का साम्राज्य अपनी बढ़ती सीमा नाप रहा। ऐसे हो शिकारी तो शिकार लड़खड़ाएगा, देख यूं दोनों को साथ हर एक रिपू डगमगाएगा। निसंदेह शंभू तख्ते हिंद को चलाएगा, शेर का छावा है वो शेर ही कहलाएगा। उत्तर से आएगा गाबिट ने सभी के दिल की बात कही, वो बात सुनते सबने माना इससे बड़ी सौगात नहीं। सकल गुलमंडित सिया विराजित, राजा का दे दो छत्र उन्हें, दे दो एक सिंहासन हक्का, जिसपे युगो युगो तक नेतृत्व में। गो ब्राह्मण के राजा तुम, हरजन के राजा तुम, अंबर से लेके धरनी तक, वायु से लेके अवनी तक, उत्तर से लेके दक्षिण तक, पूरब से लेके पश्चिम तक। तुम्ही भूपति, तुम्ही बुद्ध हो, तुम्ही सुमति, तुम्ही सिद्ध हो। हिंदू धर्म के शीर्ष शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए। साधु संतों की इस भूमि को पुरुषोत्तम श्री राम चाहिए। ढोल नगाड़े मंत्र जाप से रायगढ़ था गूंज रहा, अंबर में तपता सूरज होता जो गर्व से आके मूंद रहा। विराजे जिस पर हिंद भूपति, उस सिंहासन के भाग खुले, छत्रपति को देख सभी के हर्ष विराशित शीश डोले। उसी एक सजे आसन पे कुछ संभाजी विराजे थे। वो शंभू अब शंभू न केवल युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरे युवराज को एक छिपी नजर थी देख रही, वही नजर जो बस नजरों से पुष्प पंखुड़ी फेंक रही। देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरधर को, जैसे देखे पार्वती मैया अपने ही शिव शंकर को। यसुमाई की पवित्र आंखें शंभुराज पे जकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा वह नेत्रों से ही पकड़ रही। श्रिया विराजित पुत्र देख दो भावुक आंखें बह रही, गर्वित हर्षित नजरों से ही जिजाउती के कुछ कह रही। किंतु युवराज बने शंभू देख एक रूह थी जो जल रही, जले जैसे जंगल की आग जो हर एक जीवन निकल गई। पुत्र प्रेम के अंधकार व सौतेला शंभू तपन हुआ, महारानी सोयरा का आंचल शंभू खातिर कफन हुआ। रुद्र की दूजी अग्नि परीक्षा इसी मोड़ से शुरू हुई, शंभू गाथा के इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू नहीं। शंभू गाथा के इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू नहीं। शंभू गाथा के इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू नहीं। जय शंभू राजे।